यह वीडियो केवल शैक्षिक और सूचना उद्देश्य के लिए है। इसमें दिखाए गए केस केवल परीक्षा में आने वाले महत्वपूर्ण न्यायिक निर्णयों के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। इसमें दिए गए सभी केस के निर्णय केवल सामान्य जानकारी के लिए हैं। हम किसी भी कानूनी मामले में व्यक्ति की राय या निर्णय के लिए जिम्मेदार नहीं है। यह वीडियो कानूनी सलाह का विकल्प नहीं है। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। डिक्टेशन की गति रहेगी 100 शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। धोनी में यह अद्भुत गुण है कि एक क्षण में ही वह आपको किसी दूसरे समय संदर्भ में पहुंचा सकती है। विराम। मैं उनमें से नहीं हूं जो सुबह 4 बजे उठते हैं, विराम 5 बजे तक तैयार हो लेते हैं और फिर लोधी गार्डन पहुंचकर मकबरों और मेम साहबों की सोहबत में लंबी सैर पर निकल जाते हैं, विराम। मैं आमतौर पर सूर्योदय के साथ उठता हूँ, अपनी चाय खुद बनाता हूँ और फिर चाय और अखबार लेकर लंबी अलसाई सुबह का आनंद लेता हूँ, विराम। अक्सर अखबार की खबरों पर मेरा ध्यान नहीं रहता, विराम। यह तो सिर्फ दिमाग को कटी पतंग की तरह यूं ही हवा में तैरने देने का एक बहाना है, विराम। दरअसल इसे कटी पतंग योग भी कहा जा सकता है, विराम। इसे मैं अपने लिए काफी ऊर्जादायी पाता हूँ और मेरा दृढ़ विश्वास है कि संभवतः इससे मुझे एक और दिन के लिए दुनिया का सामना करने में मदद मिलती है। एक ऐसी दुनिया का सामना करने में जिसका कोई सिर पैर समझ पाने में मैं अब खुद को असमर्थ पाता हूँ, विराम पैरा। अभी हाल में मेरी इस शांतिपूर्ण दिनचर्या में एक दिन खलल पड़ गया, विराम। मैं जागा एक ऐसी कान फाड़ू आवाज से जो तोप दागने और बम फटने जैसी थी। गोया जॉर्ज डब्ल्यू बुश और सद्दाम हुसैन की मेहरबानी से तीसरे विश्व युद्ध की शुरुआत हो चुकी हो, विराम। खुदा का शुक्र है कि ऐसी कोई बात नहीं थी, विराम। दरअसल यह तो महज स्वर्ग में चल रहा देवताओं का कोई खेल था, जिसकी झलक बिजलियों की चमक और बादलों की गरज के रूप में देखने को मिल रही थी, विराम पैरा। मैंने खिड़की के बाहर झांका, विराम। आकाश बादलों से भरा था जो सेनापतियों द्वारा त्याग दिए गए सैनिकों की तरह आतंक में एक दूसरे से टकरा रहे थे, विराम। विक्षिप्तों की तरह आकाश को भेद भेद देने वाली तड़ित के अलावा जाड़े की अलसुबह का ठंडा भूरा आकाश भी था, जो प्रकृति के तांडव को एक पृष्ठभूमि मुहैया करा रहा था, विराम। इस तांडव के गर्जन तर्जन ने मुझे 3 साल पहले त्रिपुरा में उनाकोटी की एक शाम में पहुंचा दिया, विराम पैरा। दिसंबर 1999 में ऑन द रोड शीर्षक से 3 खंडों वाली एक टीवी श्रृंखला बनाने के सिलसिले में मैं त्रिपुरा की राजधानी अगरतला गया था, विराम। इसके पीछे बुनियादी विचार त्रिपुरा की समूची लंबाई में आर पार जाने वाली राष्ट्रीय राजमार्ग 44 से यात्रा करने और त्रिपुरा की विकास संबंधी गतिविधियों के बारे में जानकारी देने का था, विराम पैरा। त्रिपुरा भारत के सबसे छोटे राज्यों में से है, विराम। 34% से ज़्यादा की इसकी जनसंख्या वृद्धि दर भी खासी ऊंची है, विराम। 3 तरफ से यह बांग्लादेश से घिरा हुआ है और शेष भारत के साथ इसका दुर्गम जुड़ाव उत्तर पूर्वी सीमा से सटे मिजोरम और असम के द्वारा बनता है, विराम। सोनामुरा, बेलोनिया, सबरूम और कैलाश शहर जैसे त्रिपुरा के ज़्यादातर महत्वपूर्ण शहर बांग्लादेश के साथ इसकी सीमा के करीब हैं, विराम। यहाँ तक कि अगरतला भी सीमा चौकी
से महज 2 किलोमीटर पर है। विराम बांग्लादेश से लोगों की अवैध आवाक यहाँ जबरदस्त और इससे यहाँ असामाजिक स्वीकृति भी हासिल है। विराम यहाँ की असाधारण जनसंख्या वृद्धि का मुख्य कारण यही है। विराम असम और पश्चिम बंगाल से भी लोगों का प्रवास यहाँ होता ही है। विराम कुल मिलाकर बाहरी लोगों की भारी आवाक ने जनसंख्या संतुलन को स्थानीय आदिवासियों के खिलाफ खड़ा किया है। विराम यह त्रिपुरा में आदिवासी असंतोष की मुख्य वजह है। विराम पैरा पहले 3 दिनों में मैंने अगरतला और इसके इर्द गिर्द शूटिंग की, जो कभी मंदिरों और महलों के शहर के रूप में जाना जाता था। जयंत महल अगरतला का मुख्य महल है, जिसमें अब यहाँ की राज्य विधानसभा बैठती है। विराम राजाओं से आम जनता को हुए सत्ता हस्तांतरण को यह महल अब नाटकीय रूप में प्रतीकित करता है। विराम इससे भारत के सबसे सफल शासक वंशों में से एक लगातार 183 क्रमिक राजाओं वाले त्रिपुरा के माणिक्य वंश का दुखद अंत ही कहेंगे। विराम पैरा त्रिपुरा में लगातार बाहरी लोगों के आने से कुछ समस्याएं तो पैदा हुई हैं, लेकिन इसके चलते यह राज्य बहुधार्मिक समाज का उदाहरण भी बना है। विराम त्रिपुरा में 19 अनुसूचित जातियों और विश्व के चारों बड़े धर्मों का प्रतिनिधित्व मौजूद है। विराम अगरतला के बाहरी हिस्से पेचारथल में मैंने एक सुंदर बौद्ध मंदिर देखा। विराम पूछने पर मुझे बताया गया कि त्रिपुरा के 19 कबीलों में से 2 यानी चकमा और मुंग महायानी बौद्ध हैं। विराम यह कबीले त्रिपुरा में बर्मा या म्यांमार से चटगांव के रास्ते आए थे। विराम दरअसल इस मंदिर की मुख्य बुद्ध प्रतिमा भी 1930 के दशक में रंगून से लाई गई थी। विराम पैरा अगरतला में शूटिंग के बाद हमने राष्ट्रीय राजमार्ग 44 पकड़ा और टीलियामुरा कस्बे में पहुंचे, जो दरअसल कुछ ज़्यादा बड़ा हो गया गांव ही है। यहाँ मेरी मुलाकात हेमंत कुमार जमातिया से हुई, जो यहाँ के एक प्रसिद्ध लोक गायक हैं और जो 1996 में संगीत नाटक अकादमी द्वारा पुरस्कृत भी हो चुके हैं। विराम हेमंत कोको बारोक बोली में गाते हैं, जो त्रिपुरा की कबीलाई बोलियों में से है। विराम जवानी के दिनों में वे पीपुल्स लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन के कार्यकर्ता थे। विराम लेकिन जब उनसे मेरी मुलाकात हुई तब वे हथियारबंद संघर्ष का रास्ता छोड़ चुके थे और चुनाव लड़ने के बाद जिला परिषद के सदस्य बन गए थे। जिला परिषद ने हमारी शूटिंग यूनिट के लिए एक भोज का आयोजन किया। विराम यह एक सीधा साधा खाना था, जिसे सम्मान और लगाव के साथ परोसा गया था। विराम पैरा भारत की मुख्य धारा में आई मुंहजोर और दिखावेबाजी संस्कृति ने अभी त्रिपुरा के जनजीवन को नष्ट नहीं किया है। विराम भोज के बाद मैंने हेमंत कुमार जमातिया से एक गीत सुनाने को अनुरोध किया और उन्होंने अपनी धरती पर बहती शक्तिशाली नदियों, ताजगी भरी हवाओं और शांति का एक गीत गाया। विराम त्रिपुरा में संगीत की जड़ें काफ़ी गहरी प्रतीत होती हैं। गौरतलब है कि बॉलीवुड के सबसे मौलिक संगीतकारों में एक एस.डी. बर्मन त्रिपुरा से ही आए थे। विराम दरअसल वे त्रिपुरा के राज परिवार के उत्तराधिकारियों में से थे। विराम
टेलियामुरा शहर के वार्ड नंबर 3 में से मेरी मुलाकात एक और गायक मंजू ऋषिदास से हुई। विराम। ऋषिदास मोचियों के एक समुदाय का नाम है। विराम। लेकिन जूते बनाने के अलावा इस समुदाय के कुछ लोगों की विशेषज्ञता थाप वाले वाद्य जैसे तबला और ढोलक के निर्माण और उनकी मरम्मत के काम में भी है। विराम। मंजू ऋषिदास आकर्षक महिला थी और रेडियो कलाकार होने के अलावा नगर पंचायत में अपने वार्ड का प्रतिनिधित्व भी करती थी। विराम। वे निरक्षर थी। विराम। लेकिन अपने वार्ड की सबसे बड़ी आवश्यकता यानी स्वच्छ पेयजल के बारे में उन्हें पूरी जानकारी थी। विराम समाप्त।